दोस्तों नमस्कार, मैं कुसुम दिवांगन। क्या आप चाहते हैं आपका श्वसन सिस्टम सही रहे? क्या आप लंबे समय से होने वाली खांसी से परेशान हैं? गले में खराश से परेशान हैं? क्या आपको खांसी के साथ साथ ब्लड आता है या फिर बलगम वाली खांसी है? क्या आप इन सारी समस्याओं से परेशान हैं? लंबे समय से खांसी की समस्या, सांस लेने में परेशानी, ये कफ डॉग प्रवाही क्वार्टरस आप भी यूज करें और फैमिली को यूज कराएं और इसे आप अपने घर मंगवा सकते हैं। स्क्रीन पे शेयर हो रहे नंबरों पर हमसे कांटेक्ट करके। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।